दोस्तों, मैं डॉक्टर साबिर अंसारी। मैं आज आप लोगों को सप्रेशन के बाद जो हो जाती है बीमारियां, तो उसके बारे में बताऊंगा। तो देखिए दोस्तों, व्होपिंग कफ अगर किसी आदमी को हो जाती है, बच्चों हो, बूढ़े हो, जो भी हो, तो उनके उनके बाद व्होपिंग कफ जो है सप्रेशन होने के बाद अगर किसी आदमी को हानि हो जाती है, तो यहाँ पर आपको कार्टोसिन और कार्बोवेट जो आपको सिलेक्शन आता है, उसमें आप इसको यूज करेंगे तो बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगी। इसका जो है 30 से आप शुरू कीजिएगा, 30 to 100 तक जाइएगा। इंशाल्लाह जो है ये हाफानी जो है खत्म हो जाएगी। 30 सुबह, दोपहर, शाम, और 200 जो है सुबह, शाम, और 1 M जो है वीकली 1 डज। इस तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।